हेलो फ्रेंड्स, स्वागत है आपका मेरे चैनल में। मैं हूं तस्नीम शर्मा। आज मैं आपको बताऊंगी घरेलू नुस्खा जिससे आपका खांसी, ज़ुकाम, गले में दर्द, गले में ख़ारिश होना और ये सभी चीज़ें आपसे दूर हो जाएंगी। सो हम अपना कम टाइम बर्बाद किए अपनी वीडियो को स्टार्ट करते हैं। हमें पहले चाहिए काली मिर्च के दाने। आप पाउडर भी ले सकते हैं पर पाउडर कम फ़ायदा करेगा। और ये मैं 8 से 10 ले रही हूँ। और 1 चम्मच हमें शहद का चाहिए और आधा इंच हमें अदरक चाहिए और इसका कद्दूकस कर लेना है। हमने इसको छील लेना है। आप इसको बारीक चॉप भी कर सकते हो। सो ये देखिए मैंने ये कद्दूकस कर लिया है। ये हमने बारीक करना है। अब ये मैं 8 से 10 ले रही हूँ। एक इंसान के लिए आप 8 से 10 लेना मिर्ची के दाने। और इसको हमने पीस लेना है, दरदरा पीसना है हमने इसे। ये देखिए। और अब हम इसमें शहद डालेंगे। आप कोई भी कंपनी का शहद ले सकते हो। और अब हम इसमें ये अदरक डालेंगे और इसको अच्छे से मिक्स कर लेना है। मैं ये एक इंसान के लिए बना रही हूँ, मैं उतना ही बना रही हूँ। शहद बहुत ही लाभकारी होता है हमारे गले के लिए और अदरक हमारे रेशे को ढालता है और हमारे छाती में रेशा नहीं रहने देता। और ये काली मिर्च हमारी गला ख़राब होता है, जब हमारा गला दर्द करता है, खांसी होता है, उसके लिए ये बहुत अच्छी होती है, इसलिए हम ये ले रहे हैं। अगर आप इसे सोने से बाद लेंगे, सोने से बाद आपने ये लेना है 1 चम्मच। और इसके बाद हमने कुछ नहीं पीना, हमने पानी भी नहीं पीना, ना कुछ खाना है। पानी अगर आपने पीना है तो कम से कम घंटे बाद पीना है और वो भी हल्का गर्म पीना है। सो आज के लिए इतना ही। थैंक्स फॉर वॉचिंग दिस वीडियो।